यशपुरी साहब। ओए ओए, प्रेम कहानी में एक लड़का होता है, एक लड़की होती है। ओए सुना, एक लड़की होती है। ओए, आतंकवादी की कोई प्रेम कहानी नहीं होती। ओए, तू ये मत भूल, ये तो दुनिया की नजरों में एक आतंकवादी है, और आतंकवादी की कोई प्रेम कहानी नहीं होती।